गाड़ी का शॉकर माउंट अगर कट जाता है तो गाड़ी में से आवाज़ काफ़ी ज़्यादा आने लगती है। तो शॉकर माउंट में ऐसा क्या चीज़ कट जाती है जिससे आवाज़ आने लगती है, मैं आपको बताता हूँ। ये नया शॉकर माउंट है और पुराने शॉकर माउंट को दिखाता हूँ मैं आपको। इन दोनों में क्या फ़र्क है मैं आपको बताता हूँ, क्या चीज़ इसमें कट जाती है। तो दोनों को मैंने ऊपर नीचे रख लिया है। पहले हम नए वाले को देखेंगे तो इसमें देख सकते हैं इसके अंदर कितना ज़्यादा गैप है। मेरी थोड़ी सी उंगली भी इसके अंदर जा रही है। और ऊपर वाले के अंदर देखेंगे तो बिल्कुल भी गैप नहीं है, पूरा दब गया है। ये पूरा शॉकर माउंट जो है पूरा नीचे दब गया है। ऊपर वाली कॉलर में भी देखेंगे तो ऊपर वाली कॉलर भी काफ़ी ज़्यादा इसकी दबी हुई है और नए वाले की देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा उठी हुई है। क्या होता है कि जब गाड़ी चलती है तो शॉकर और जंप करते करते इसमें जो शॉकर माउंट होते हैं पूरे नीचे बैठ जाते हैं, जिससे शॉकर और बॉडी के बीच में थोड़ी सी पिले रह जाती है, जिससे अगर गाड़ी गड्ढे में जाती है तो ये आवाज़ करने लगता है।